हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ऑटोमोबाइल रिव्यू पॉइंट्स पर। दोस्तों, आज मैं आपको सुजुकी हायाबुसा का टर्बो टेस्ट दिखाने जा रहा हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें